कुछ क्वेश्चन मुझे इंस्टाग्राम पर रिसीव हुए थे, तो मैंने डायरी पर लिख रखा है अभी, क्योंकि मोबाइल अभी चल रहा है। तो पहला जो क्वेश्चन मुझे रिसीव हुआ था वो ये है कि मेरा बच्चा यूरिन पास कर देता है, फिर गीला हो जाता है। एक्चुअली इन्होंने एज मेंशन नहीं की है, तो आप जो है अगर आपका बच्चा जो है 7 साल का है तो ही आप इसे मेडिसिन दीजिएगा, अदरवाइज नहीं, क्योंकि 5-6 साल का बच्चा नहीं करता, लेकिन 5 to 6 ईयर तक नॉर्मल माना जाता है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो पहली मेडिसिन आप उसे दे सकती है इक्विसिटम 200 इन अ मॉर्निंग, एंड सेकंड मेडिसिन इकोस्टिकम 200, इसको रात में देनी है, उसको सोने से पहले 2 ड्रॉप्स 1 चम्मच पानी में। एंड थर्ड मेडिसिन है कालीफॉस 6x, इसको 2 टैबलेट्स देनी है सोने से पहले रात में। एंड सेकंड क्वेश्चन था, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम होती है, गैस रहता है, खाना ऊपर आ जाता है, ढेकार आता है, पेट फूला सा रहता है। इसके लिए आप ले सकते हैं नक्सोमिका 200 रात में सोने से पहले, सिर्फ सिंगल डोज लेनी है रात में, केवल पूरे सुबह दोपहर शाम नहीं लेनी, रात में लेनी है, उसकी 5 ड्रॉप्स आधे कप पानी में। इसके साथ आपको 2 मदर टिंचर लेनी है, जिसका नाम है कैरिका पपाया क्यू एंड सेकेंड मेडिसिन रूबिनिया क्यू। दोनों मदर टिंचर्स की 10-10 ड्रॉप्स आप 1 कप पानी में मिक्स करके सुबह दोपहर शाम लीजिए, उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। थैंक यू। एंड थर्ड प्रॉब्लम है, कान में सनसनाहट सी रहती है। देखिए उसका कॉज समझने की कोशिश कीजिए कि सनसनाहट क्यों। थर्ड क्वेश्चन था, मेरे कान में सुन्नपन सा रहता है। साए साए के उनके लिखने का मतलब था साए साए की आवाज आती है। तो पहले वही आप समझने की कोशिश कीजिए कि ये आवाज किसकी वजह से हो रहा है। इसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, ईएनटी के डॉक्टर को आप दिखा सकती हैं। अगर ऐसा कुछ मेजर प्रॉब्लम नहीं है तो आप चिनोपोडियम 6H एंड कालीफॉस 6X लेंगी, तो उससे आपको काफी आराम मिले। थैंक यू।